एक हरे भरे पेड़ पर एक चिड़िया अपने 3 छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। हर सुबह वो उन्हें उड़ना सिखाती और दाने लाकर खिलाती थी। एक दिन झाड़ियों के बीच से एक भूखा सांप पेड़ की ओर चढ़ने लगा। चिड़िया ने खतरा महसूस किया और जोर जोर से चहकने लगी। पास ही एक बंदर था। उसने आवाज सुनी और जल्दी से आकर सांप को भगा दिया। चिड़िया ने अपने बच्चों को सीने से लगाया और बोली, बच्चों, हमेशा याद रखना, जंगल में भी दोस्ती सबसे बड़ी ताकत होती है।